हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। सो आज ये मैं आपको दिखा रही हूँ, ये हमारे घर में एक फ्रूट है जिसे पहाड़ी में लुच्चा कहा जाता है। मुझे पता नहीं है इसको हिंदी में या किसी और लैंग्वेज में क्या कहा जाता है, लेकिन ये प्लम की ये क्वालिटी है। ये अंदर से भी सेम ही होता है और बहुत टेस्टी होता है खाने में।